वेलकम टू सरकारी जॉब खबर। है फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बढ़िया होंगे। जो स्टूडेंट बिहार एसएससी इंटर लेवल का एग्ज़ाम दिए थे, जिसमें कुल पद 13,200 था, जिसका एग्ज़ाम 25 दिसंबर 2020 को हुआ था, तो बहुत सारे स्टूडेंट हमारे चैनल के माध्यम से कमेंट कर रहे थे कि सर इसका रिज़ल्ट कब तक आएगा, तथा टाइपिंग टेस्ट जो होने वाला है उसमें जो है किस फॉन्ट में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, तथा इसका जो है फिजिकल जो है लिया जाएगा कब तक। इसका जो है फिजिकल, बहुत सारे स्टूडेंट फिजिकल पोस्ट के लिए भी भेजे थे, तो फिजिकल जो है कब लिया जाएगा। तो आप एक वीडियो बनाए जिसमें 1 बाय 1 सारे जानकारी दीजिए। तो हमने एक वीडियो बनाए हैं, बने रहिएगा वीडियो मंथ तक। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, तथा नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिएगा, जिससे कि कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमने जो पेपर का कटिंग लिए हैं, पेपर कटिंग में के माध्यम से आपको बताना चाहते हैं कि 25 फरवरी तक बीएसएससी इंटर मुख्य परीक्षा का परिणाम आएगा। आपको जो है जो स्टूडेंट मेंस एग्ज़ाम दिए हैं, मेंस का एग्ज़ाम दिया, उसका रिजल्ट जो है लगभग 25 फरवरी तक आने की संभावना है। तो देख लीजिए क्या पेपर कटिंग में है दिया हुआ। बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी की इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा का परिणाम 25 फरवरी तक आएगा। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि मुख्य परीक्षा का परिणाम को लेकर आवश्यक तैयारी चल रही है। जो मुख्य परीक्षा हुआ था उसके रिजल्ट को लेकर जो है तैयारी पूरा जोर शोर से चल रहा है। इंटर स्तरीय परीक्षा का आयोजन हाई कोर्ट के निर्देश के आलोक में दिसंबर 2020 में हो। 25 दिसंबर को जो है आपको 25/12/20 को जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, तो ये बता रहा है कि दिसंबर 2020 में हुआ था। परीक्षा में 50,000 से अधिक अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। जी, परीक्षा में जो है लगभग 55,000 के आसपास जो है स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किए थे, जिसमें 50,000 स्टूडेंट जो है आपको 50,000 स्टूडेंट जिसमें क्या हुआ था 50,000 स्टूडेंट जिसमें एग्ज़ाम में उपस्थित हुआ था, जिसमें कुल पदों की संख्या जो है 13,200 पदों पर हुई। परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों का अंतिम परिणाम जून में आने की संभावना है। फाइनल जो आपको ज्वाइनिंग तक जो आपको जून तक में ज्वाइनिंग भी करवा देगा, तो ये कहता है कि जून में आपका जो है फाइनल परिणाम आ जाएगा। इससे पहले इसकी शेष परीक्षाएं संपन्न करा ली जाएगी। इससे पहले जो है जो स्टूडेंट टाइपिंग के पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप किए थे उसके टाइपिंग करवा लिया जाएगा, तथा जो स्टूडेंट जो है फिजिकल के पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप किए तो उसका जो है फिजिकल करवा लिया जाएगा। तो अब देखते हैं कि टाइपिंग जो है कब से शुरू होगा। तो देखिए यहाँ दिया हुआ है कि दिसंबर में 13,200 पदों के लिए आयोजित हुई थी मेंस परीक्षा, और उसके बाद कहता है कि मंगल फॉन्ट में होंगी टाइपिंग टेस्ट। मार्च में टाइपिंग एवं शारीरिक परीक्षा। आपको जो है मार्च में, कौन सा महीना में, मार्च में जो है आपको टाइपिंग टेस्ट भी होगा, टाइपिंग टेस्ट भी, तथा आपको जो है फिजिकल भी होगा। दोनों जो एग्ज़ाम कब होगा तो आपको मार्च में होगा। तो आप देखते हैं कि किस फॉन्ट में जो आपको जो है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो आपको जो है मंगल फॉन्ट में होगी टाइपिंग, मार्च में होगी परीक्षाएं। आपको जो है हम आपको जो है कीबोर्ड भी दिखाएंगे कि मंगल फॉन्ट टाइपिंग का कीबोर्ड किस तरह से होता है। आप उस तरह का कीबोर्ड लेकर मार्केट से आप मोबाइल के द्वारा भी टाइपिंग कर सकते हैं, या नहीं तो आप लैपटॉप के द्वारा भी आप टाइपिंग कर सकते हैं। लेकिन आपको जो है ज़रूर है मंगल फॉन्ट ही आपको वहाँ पे सिस्टम दिया जाएगा, मंगल फॉन्ट के ही आपको करना है टाइपिंग। तो देखिए कहता है कि बीएसएससी के इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा में सफल होने वाले टाइपिंग सबर के अभ्यर्थियों की मंगल फॉन्ट टाइपिंग होंगी। मंगल फॉन्ट टाइपिंग का ही आपको बहुत सारे स्टूडेंट अभी तक सीख रहे थे, कुर्तीदेव सीख रहे थे, लेकिन जो है इसका टाइपिंग होगा मंगल फॉन्ट में। यह परीक्षा मार्च में आरंभ होगी। इसमें अभ्यर्थियों की संख्या पद के 5 गुना। सबसे बड़ी बात है कि जितना स्टूडेंट जो पोस्ट है उसका जो है कितना 5 गुना स्टूडेंट को जो है टाइपिंग पोस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जबकि शारीरिक सबर पद में पद के अभ्यर्थियों की जाँच मार्च में होगी। तो दोनों की सूचना अलग अलग दी जाए, दोनों की और टाइपिंग वाले पोस्ट के लिए भी अभ्यर्थी को तथा फिजिकल वाले अभ्यर्थियों की सूचना, दोनों की सूचना जो है क्या कि अलग अलग दिया जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं कि कीबोर्ड किस तरह का होता है मंगल फॉन्ट का कीबोर्ड। तो देखिए इस तरह का जो है मंगल फॉन्ट का कीबोर्ड होता है, जिसमें आपको देख लीजिए यहाँ पे मान लीजिए ए अक्षर को देखते हैं तो इसमें दिया हुआ है आपको
इंग्लिश में भी रहेगा और हिंदी में भी रहेगा। जो चिन्ह इससे बनता है उस तरह का चिन्ह भी रहेगा। तो आप ये हुआ आपको मंगल फ़ॉन्ट टाइपिंग। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर नहीं लेना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम इसका जो है PDF बना के भी दे देंगे, तो वहाँ से जाके भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।